तो हेलो फ्रेंड, आप भी एलईडी बल्ब इस्तेमाल करते हो? आपका बल्ब फ्यूज हो गया है, घर में बनाने की सोच रहे हो? तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको एलईडी बल्ब रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो मुझे फॉलो कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। नए नए अपडेट की वीडियो आगे आपको मिलती रहेगी, इस तरह के रिलेटेड वीडियो भी आगे भी मिलेगी। तो गाइज सबसे पहले चलिए मैं यहाँ पर पावर सप्लाई दे दिया एसी होल्डर पर। उसके बाद चलिए 9 वाट एलईडी बल्ब को लगा देते हैं। उसके बाद हमें उसका अभी टेस्टिंग करना है। तो सबसे पहले हमें एक मल्टी टेस्टर लेना है एसी करंट चेक करने वाला। तो गाइस देख लो, यहाँ पर एसी करंट ये सप्लाई होता है, 9 वाट का ये एलईडी बल्ब है। तो चलिए हमें एक मल्टीमीटर लेना है और उसका वोल्टेज चेक करना है, वोल्टेज बराबर आ रहा है कि नहीं। तो चलिए यहाँ पर 2 लैग लगा हुआ है, 2 लैग पर हम 2 लैग को लगाते हैं। देख लो उसका वोल्टेज बराबर ठीक है। तो हमें एक मल्टी टेस्टर लेना है और अभी चेक करना है। देख लो, देखो कैसा पार्क हो रहा है। तो करंट हमारा बराबर आ रहा है। यहाँ पर हमारा शायद बल्ब ही ख़राब है, बल्ब को हमें रिप्लेस करना है। यहाँ पर हमें सोल्डिंग नहीं करना है, ये देसी जुगाड़। तो चलिए बल्ब को सबसे पहले हमें चेक करना है। यहाँ पर आपको हाथ छूने की ज़रूरत नहीं है, छूने से आपको एसी करंट झटका लगने वाला है। तो हम यहाँ पर देसी जुगाड़ में इस्तेमाल करने वाले हैं। तो गाइस आप यहाँ पर जो बल्ब इस्तेमाल करेंगे वो उसको रिप्लेस करना होगा, नहीं तो आपका जो वोल्टेज जो रहता है ना बराबर, यहाँ पर तो सफिशेंट जो कंपनी ने दिया है वो 9 वाट का, तो 9 वाट का ही आता है। आप उसमें जो आपका जो पावर को आप कम कर देंगे ना, ठीक जलेगा और लॉन्ग लास्टिंग तक नहीं जलेगा। क्योंकि आपने तो एक ही बल्ब को खोल के सोल्डिंग कर दिया, उसकी वजह से वो अधिक दिन नहीं जलता है। आपने जो ख़रीदा था एक 1 ईयर के लिए, तो 1 ईयर नहीं जलेगा। आप इसको रिप्लेस कर देंगे ना तो 1 साल तो आपको मैं गारंटी के साथ लिख ही देता हूँ, वो गारंटी के साथ 1 साल ज़रूर जलेगा। तो हमें क्या करना है, उस बल्ब को रिप्लेस करना है। यहाँ पर जो बल्ब को निकाल के हमें सोल्डिंग नहीं करना है, सोल्डिंग करने से उसका जो पावर है वो बढ़ जाता है। ये देख लो, मैंने उसका बल्ब को रिप्लेस कर दिया। किस मशीन से मैंने रिप्लेस कर दिया मैं आगे आपको दिखाता हूँ। ये देख लो, मैंने उस और एक बल्ब ले लिया, यहाँ पर मैं उसको लगाने वाला हूँ। तो गाइस देख सकते हो मैंने उसका बल्ब को रिप्लेस कर दिया। ये लगाने के बाद मैं आपको गारंटी के साथ लिख के देता हूँ। आपने जैसे ख़रीदा था 1 ईयर के लिए, 1 ईयर ही ये जलेगा, गारंटी के साथ मैं आपको लिख के देता हूँ। आप इसको बल्ब को आप सोल्डिंग करेंगे ना तो नहीं जलेगा। ये है हॉटगन मशीन, मैंने ये ऑनलाइन परचेस किया था, मुझे ये लगभग 800 रुपये पड़ा था। इसमें मैंने इसको रिप्लेस किया था। तो गाइस चलिए क्या करना है, हमने तो रिप्लेस कर दिया। उसके बाद चलिए इसको लगा के देखते हैं और वो वर्किंग करता है कि नहीं। चलिए उसका टेस्टिंग लेते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस तरह की लाइफ से रिलेटेड वीडियो आगे भी मिलते रहेगी। ये गाइस देख लो, यहाँ पर हमारा जो बल्ब अभी बराबर वर्किंग कर रहा है। तो एक लाइक तो बनता है।